गाइस मंदिर जाते टाइम आपने घंटी की आवाज सुनी होगी और आपने घंटी बजाया भी होगा, लेकिन क्या आपको पता है घंटी बजाने के पीछे का साइंटिफिक रीजन? एक्चुअली गाइस मंदिर में जो घंटी होती है वो कई मेटल्स के मिक्सचर से बनाई जाती है, जैसे कि लीड, कॉपर, जिंक, निकल, क्रोमियम और मैग्नीशियम। गाइस जब हम घंटी बजाते हैं तो इसका साउंड 7 सेकंड से ज्यादा रहता है और ये आवाज हमारे ब्रेन एक्टिविटी को रिलैक्स कर देता है और हमारे 7 चक्रास के साथ इंटरेक्ट करता है और गाइस हमारे बॉडी में पॉजिटिव एनर्जी क्रिएट करता है। गाइस यही था घंटी बजाने के पीछे का साइंटिफिक रीजन।